Namaste. So we're going to start today the beginner plan for all the yogis who want to come for the yoga and who never did yoga or who are just a beginner for yoga. So there is a small plan for yoga and it's a beginner plan, and we will have small exercises here, small asanas. So you can be a little comfortable with that, and if you are uncomfortable, you can just stop your practice and you can take a break for a few seconds so that you can resume your workout after a few minutes. Okay, so let's start. First of all, we'll start with some standing postures. So first thing is we're going to start with the squats, or you can say it utkatasana. Okay. So you need to just keep your legs shoulders apart and take your butts little slightly back and just take it down and up. Okay, so remember, while you are going down to thoda slow jana hai, and while you are going up you can take it within a second, but while you are going down take a few moment. Okay, so just give 10 reps. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Okay, here you go. So next thing is we're going to do some curtsy lunges. Okay, so the thing is you need to take your right leg towards your left side behind your left leg and just give a lunge like this. One. Okay, come in the center, do a squat and take your left leg behind your right leg and do a lunge. Okay, remember you need to move both of your knees. Okay, center, give a lunge, right leg behind your left leg. Two, center, lunge, left leg. See, I'm moving, I'm bending both of my knees. Okay, second. So this complete left, center and right, it's a one set. Okay, you need to do it at least 8 to 10. Okay, 3, 3. Now 4, 4. Now 5, 5. Now 6, 6, 7. 7, and this is last one, 8. 8. So done. Okay, next we're going to move our forward lunge like this. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. You can be a little uncomfortable while doing lunges if you are doing it first time, and because of your if you are having heavy legs. Okay, so a lot of pressure will be there on your quads, on your thighs. So you need to just be relaxed and give at least 6 reps or 8 reps. Okay, so this is something that you need to keep your legs aligned, keep your feet aligned. Okay, it's some people do this mistake ki wo kya karte hain ki just legs ki direction alag alag hoti hai. Okay, see, look at this. So do not go for this position.
यू नीड टू कीप योर लेग्स अलाइंड, ओके, एक दूसरे के बिल्कुल पैरेलल रखना है लेग्स को, एंड देन मूव योर नीज टुगेदर, ओके. इट्स नॉट लाइक कि आप सिर्फ फॉरवर्ड लेग ही मूव कर रहे हैं और पीछे वाली लेग पूरी स्ट्रेट जा रही है, स्ट्रेच जा रहा है पीछे से. ऐसा नहीं करना है हमें, हमें दोनों लेग्स को मूव करना है, तो दोनों नीज को मूव करना है, एंड इट शुड बी लाइक दिस, ओके. सेंटर. नेक्स्ट, यू कैन रिपीट 3 sets ऑफ सेम 3 exercises, ओके. हेयर आई एम गोइंग टू डू ओनली 2 sets बिकॉज ऑफ द टाइम बाउंडेशन, बट यू कैन एक्चुअली डू 3 sets फॉर ऑल ऑफ द 3 exercises, ओके. सो फर्स्ट वन, रिमेंबर वी डिड स्क्वाट्स, 1, 2, 3, 4, breathe, 5 while going down, inhale, up, exhale, 8, 9, 10, okay, back, 1, 1, 1, 2, 2, 2, 2, 3, 3, 3, 3, 4, 4, 4, 4, 5, 5, 5, 5, 6, 6, 6, 6, 7, 7, 7, 7, and last, 8, 8, 8, 8. Done. So we're done with the legs till now. हमारे quads और hamstrings काफ़ी अब तक tired हो चुके हैं. Next thing we're going to do for our calves, okay? तो अब हम calves के लिए कुछ करेंगे. So हम ताड़ासन करेंगे and some breathing exercise, okay? So first thing is just keep your body straight in line. Your legs should be together, body straight, chest out, tummy in, and your complete fingers open, your arms apart from your body, neck up, and slowly inhale. If you want, you can close your eyes and give a deep inhale, and slowly exhale. So this is basic posture. You need to understand your body at this moment. You need to feel your body at this moment and give some breathe and feel your breathe while going inside. Slowly exhale. Again inhale. So this is last round. Slowly exhale. Open your eyes. Interlock your fingers. Palms facing roof, elbows straight, and should be close to your ears. Neither like बहुत आगे नहीं और बहुत पीछे भी नहीं जाना है. बिल्कुल कान के पास अपने shoulders, अपने हाथों को रखेंगे, and palms facing roof and completely tight. Okay, your complete body tight, your glutes, your butts should be completely squeezed, and now here. Come to your toes, heels up, slowly inhale, now slowly exhale and go down. So we're going to do 10 reps, same way. 2, inhale, slowly exhale, 3, inhale, slowly exhale, koi jaldbazi nahi, koi स्ट्रेस नहीं बॉडी के ऊपर. स्लोली एक्सेल. 4, इनहेल,
slowly exhale. Just धीरे धीरे body की limit को stretch करेंगे. तो pressure feel करो calves के ऊपर, जो हमारा stretch है वो stretch feel करो calves के ऊपर. And completely come up and slowly exhale. Feel your limit, observe your limit, and अपने toes को completely stretch करना है, heels को अपने toes पर आना है, पूरी body का weight. Slowly exhale. 7 inhale. Body completely tight. Do not lose your grip. 8 inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Slowly exhale. 10 inhale. Now slowly exhale. Now the last round, you need to come up, same, inhale and hold this position at least for 20 seconds. Five, four, three, two. Now slowly inhale, and while exhaling, come down, release your arms and relax. Feel the change in your body, eyes close, breathe deeply and slowly exhale. Slowly open your eyes. We can do it one more time, okay? Ek bar aur karenge. Interlock your fingers, palms facing roof, elbows straight, keep your arms close to your ears, join your legs, slowly inhale and on your toes. Slowly down, two, inhale, down, three, inhale, down, four, inhale, go down. 5, inhale, go down. 6, inhale, down. 7, inhale, down. 8, inhale, exhale down. 9, inhale, exhale down. 10, inhale, slowly down. And this is the last one, okay? Slowly inhale, position, hold. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Slowly release your arms, release your body, relax your body, relax your mind, feel the stress. Feel the little soreness in your muscles, in your calves. Feel your body. And relax. So, next thing we're going to do is, need to join your legs, join your feet, body straight, completely basic posture. Now, join your arms in front of you, completely. Inhale, open your chest out. Inhale completely. Exhale, contract your chest muscles. Again, inhale, open your chest and inhale completely. Exhale, contract your chest muscles and in front. Three, inhale. Exhale. Contract your chest muscles. 4, inhale. Exhale. Contract your chest muscles. 5, inhale. Exhale. 6, inhale. Slowly exhale. Remember, we need to breathe from your nostrils, do not breathe from your mouth, okay? Again, inhale, exhale slowly,
and contract. 7, inhale, chest open, out completely and contract. 8, inhale, out completely and contract. 9, inhale, exhale slowly, contract. 10, inhale, breathe. Feel your body, feel your inhale, ingoing, breathe. Slowly exhale, contract your muscles. Slowly relax. Breathe for a few seconds. Now, अब थोड़ा सा इंटेंस करते हैं वर्कआउट को. सो वी गोइंग टू डू आर बेसिक पोस्चर्स ऑफ डाउनवर्ड डॉग एंड अपवर्ड डॉग. ओके, सो मैं आपको थोड़ा सा समझाने की कोशिश करती हूँ क्या हमारा डाउनवर्ड डॉग का पोस्चर होता है, क्या अपवर्ड डॉग का पोस्चर होता है, एंड व्हाट शुड बी द पोस्चर्स फॉर योर प्लैंक. ओके, तो लेट्स अंडरस्टैंड फर्स्ट ऑफ ऑल. सो यू कैन एक्चुअली थोड़ा आप ज़्यादा कंसिडर कर सकते हैं बॉडी को साइड से. तो आप साइड से बॉडी की शेप को समझने की कोशिश करना, गैप को समझने की कोशिश करना फ्लोर के और बॉडी के बीच के. ओके, एंड यू नीड टू मेंटेन द सेम गैप, सेम डिस्टेंस, एंड वी स्टार्ट. थर्ड थिंग इन आवर वर्कआउट, फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले थोड़ा आगे आएंगे in front of your mat. Okay, now slowly join your palms in front of your chest, namaskar mudra, body completely straight. Okay, now give a inhale and little back bend. Slowly exhale, go down, try to touch the floor, and if you are not able to touch the floor, you can just stretch, but try to keep your back straight. Okay, see, my back is straight. Agar aap fold karenge to back ki position ye ho jayegi. Okay, so here we need to inhale and back straight, and now fold your back. You can little fold your knees also and exhale. Ab idhar hum touch karenge अपने हेड को अपने नीज से, एंड दिस इज कॉल्ड पल्स. यू नीड टू गिव पल्स, दिस 1, 2, 3, 4 and 5. ओके, नाउ टेक सपोर्ट एंड फर्स्ट योर लेफ्ट लेग बैक, देन योर राइट लेग बैक, एंड कम टू द प्लैंक पोजीशन. अब यहाँ पर हम प्लैंक पोजीशन को समझने की कोशिश करेंगे. सी, कुछ लोग प्लैंक पोजीशन ये करते हैं, दिस इज़ नॉट प्लैंक. आपके बट्स, आपकी लेग्स, आपकी हील्स और आपका हेड शुड बी इन अ स्ट्रेट लाइन कम्प्लीटली, और आपका जो फेस है वो आपके पाम्स के बीच में होना चाहिए. ओके, सो दिस इज़ द कम्प्लीट प्लैंक पोजीशन. अपने ग्लूट्स, अपने बट्स को स्क्वीज करके टाइट करके रखेंगे, अपनी हील्स को टाइट करके रखेंगे, नीज को टाइट करके रखेंगे. शुड नॉट बी लाइक दिस, शुड नॉट बी लाइक दिस, शुड नॉट बी लाइक दिस. कोर को लूज नहीं छोड़ना है, ठीक है, स्टमक को लूज नहीं छोड़ना है. स्टमक को टाइट करके रखेंगे, ऐसा ना हो कि ग्रेविटी आपकी स्टमक को खींच रही है. इट शुड नॉट बी लाइक दिस. ओके, इट शुड बी लाइक दिस, कम्प्लीटली स्ट्रेट. होल्ड करेंगे इस पोजिशन को 5 to 10 seconds, एंड देन स्लोली नीज डाउन, नीज डाउन, चेस्ट डाउन. चेस्ट कैसे नीचे लेकर जाएंगे, एल्बोज को बेंड करेंगे. ठीक है, एल्बोज को बेंड करके पीछे की साइड नहीं आना है, एल्बोज को बेंड करके अपने फेस को, अपनी चिन को दोनों पाम्स के बीच में लेकर जाएंगे. एंड फ्रॉम हियर गिव अ स्मूथ फ्लो एंड कम टू अपवर्ड डॉग. नाउ हियर, अब यहाँ पर आपको अपनी हील्स के ऊपर आना है, अपनी टोज के ऊपर आना है, और एक गैप देना है बॉडी और फ्लोर के बीच में. लुक एट द गैप. ओके, लोअर बैक पे प्रेशर आएगा, दिस इज अपवर्ड डॉग. अपवर्ड डॉग पोजीशन, एल्बोज कम्प्लीटली स्ट्रेट बॉडी के पास, एंड होल्ड दिस पोजीशन. फ्रॉम हियर हाथों से प्रेशर डालेंगे और कम्प्लीटली लिफ्ट योर बट्स अपवर्ड, एंड दिस इज डाउनवर्ड डॉग.
सो अपवर्ड डॉग में आपका फेस ऊपर की तरफ होगा, डाउनवर्ड डॉग में आपका फेस नीचे की तरफ होगा. अपवर्ड डॉग में आपकी बैक कंप्लीटली डाउन होगी, बैक में एक आर्क आएगा, एक डीप आर्क आएगा. और डाउनवर्ड डॉग में आपके बट्स कंप्लीटली ऊपर होंगे, आपकी बैक स्ट्रेट होगी. इट्स लाइक आपको अपनी नेवल को देखना है. ओके, एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग जो डाउनवर्ड डॉग में है, इट्स लाइक आपकी हील्स, हमारी हील्स ऐसे ऊपर उठी रहती हैं बिकॉज ऑफ स्टिफनेस इन आवर लेग्स. ठीक है, तो हमें हील्स को नीचे रखने की कोशिश करनी है. तो हम अपनी हील्स को, अपने हेड को नीचे प्रेस करेंगे. ठीक है, एंड इफ यू आर नॉट एबल टू डू इट टुगेदर, यू कैन डू इट वन बाय वन लाइक दिस. ओके, दिस. सो दिस इज डाउनवर्ड डॉग पोजिशन. क्या वन बाय वन भी आप इसको कर सकते हैं ऐसे, बट हील्स को नीचे प्रेस करने की कोशिश करें. नाउ अभी हमने अपवर्ड डॉग पोजिशन सीखी और डाउनवर्ड डॉग पोजिशन सीखी. अब हम डाउनवर्ड डॉग से अपवर्ड डॉग में जाएंगे, बॉडी पे कंट्रोल रखते हुए प्लैंक से होकर जाएंगे अपवर्ड डॉग में लाइक दिस. वन, अगेन फोर्स करेंगे, प्रेशर डालेंगे हाथों से और डाउनवर्ड डॉग. अगेन अपवर्ड, बॉडी को लूज नहीं छोड़ना है, बॉडी को नीचे नहीं रखना है, बॉडी के और फ्लोर के बीच में गैप बना के रखना है. एंड डाउनवर्ड, अगेन अपवर्ड एंड डाउनवर्ड. डू इट 3-4 मोर टाइम्स, अपवर्ड एंड डाउनवर्ड. टू, अपवर्ड एंड डाउनवर्ड. थ्री, अपवर्ड एंड डाउनवर्ड. दोनों हाथों के बीच में सर को रखना है, सर आगे नहीं लेके जाना, बहुत ज्यादा पीछे नहीं लेकर जाना. अपवर्ड एंड डाउनवर्ड. नाउ फ्रॉम हियर लेफ्ट लेग हमने यूज की थी सबसे पहले पीछे लाने के लिए, तो लेफ्ट लेग को ही सबसे पहले आगे लेकर आएंगे. दिस, ओके. एंड फ्रॉम हियर लुक एट दिस पोजीशन. लेफ्ट नी को बेंड रखेंगे, राइट लेग को पीछे स्ट्रेट रखेंगे एंड स्लोली लिफ्ट योर अपर बॉडी अप. नाउ हियर पेल्विस को फ्रंट में अपने सामने बिल्कुल टर्न करेंगे एंड योर आर्म्स स्ट्रेट एंड होल्ड दिस पोजीशन. ओके, दिस इज वॉरियर पोज. होल्ड दिस पोजीशन फॉर 10-15-20 सेकेंड्स अकॉर्डिंग टू योर कैपेसिटी. लेफ्ट हैंड, लेफ्ट नी को, लेफ्ट एल्बो को लेफ्ट नी के ऊपर रखेंगे, राइट हैंड ऊपर कंप्लीटली स्ट्रेट एंड लुक एट द शेप ऑफ माई बॉडी दिस. आपको इसी शेप में आना है. सो बट्स को थोड़ा नीचे की तरफ प्रेस करके, बहुत नीचे नहीं जाना है, बहुत ऊपर नहीं जाना है. ठीक है, उठा के नहीं रखना. इट्स नॉट लाइक कि आप सिर्फ पोजिशन को कवर करने की कोशिश कर रहे हो, पोस्चर को बिल्कुल एग्जैक्ट शेप में लेकर आना है लाइक दिस. ओके, एंड अप. होल्ड दिस पोजीशन 10-15 सेकेंड्स. ओके, नाउ लेग स्ट्रेट करेंगे, टर्न करेंगे पेल्विस को. दिस इज योर पेल्विस रीजन. टर्न करेंगे पेल्विस को लेफ्ट साइड पे कंप्लीटली अपने सामने. ओके, पेल्विस टर्न किए बिना आप अपने हाथ, अपने पोस्चर को मूव नहीं करना. पेल्विस को पहले टर्न करेंगे, उसके बाद लेफ्ट लेग को अगेन बेंड करेंगे, राइट हैंड ऊपर एंड यू कैन गिव अ लिटिल आर्क इन योर बैक. लेफ्ट लेग कंप्लीटली स्ट्रेट. ओके, थोड़ा सा आर्क आएगा बैक में, ऊपर देखेंगे, होल्ड करेंगे पोजीशन को. स्लोली इनहेल एंड कम बैक सेंटर. टोज को आगे की तरफ मूव करेंगे सेंटर एंड स्लोली कम टू द सेंटर पोजीशन. ऑलराइट, सेम प्रैक्टिस हम दूसरी साइड से करेंगे. अभी हमने सिर्फ लेफ्ट लेग से किया था, अब हम राइट लेग से भी रिपीट करेंगे. तो उसके लिए हम दोबारा से सेम पोजीशन में जाएंगे.
यू नीड टू इनहेल, थोड़ा आग देंगे बैक में, एक्सहेल, गो डाउन, इनहेल, बैक स्ट्रेट, एक्सहेल, बैक फोल्ड, नी थोड़ा सा फोल्ड करेंगे और पल्स करेंगे, 1, 2, 3, 4 and 5. नाउ हियर राइट लेग पीछे लेकर जाएंगे पहले एंड देन लेफ्ट लेग पीछे लेकर जाएंगे, प्लैंक पोजीशन में आएंगे, ठीक है, सेम प्लैंक पोजीशन जैसे हमने अभी देखा था. प्लैंक पोजीशन का पोस्चर कैसे था, आपके दोनों हाथों के बीच में आपका फेस, आपकी कंप्लीट बॉडी स्ट्रेट, आपके हिप्स, आपकी हील्स और आपका हेड शुड बी इन अ स्ट्रेट लाइन. ओके, नाउ हियर होल्ड करेंगे 10-20 सेकेंड्स, उसके बाद नीज डाउन एंड चेस्ट डाउन, चिन को बिल्कुल बीच में लेकर आएंगे दोनों हाथों के, एल्बो बिल्कुल स्ट्रेट फोल्ड करेंगे, बेंड करेंगे और बॉडी को कम्प्लीटली नीचे लेकर जाएंगे लाइक दिस, पुशअप पोजिशन की तरह. यहाँ से एक स्मूथ फ्लो देंगे और अपवर्ड डॉग, गैप मेंटेन करना फ्लोर के और बॉडी के बीच में, लुक एट दिस गैप एंड डाउनवर्ड, ब्रीथ, इनहेल स्लोली, एक्सहेल, पुश योर हेड डाउन, पुश योर हील्स डाउन वन बाय वन, अगेन इनहेल, upward, again downward. You can do it 10-15 times कर सकते हैं इस complete repetition को. 3 inhale, 4 inhale, 5 inhale, 6 inhale, upward dog and डाउनवर्ड डॉग. मैं सिर्फ 6 टाइम्स ही कर रही हूँ अभी, आप लोग इसको 10-15 अपनी कैपेसिटी के अकॉर्डिंग इस कंप्लीट रिपीटेशन को आपको बढ़ाना है. ओके, बैक स्ट्रेट रखनी है, बैक फोल्ड नहीं करनी, हेड को दोनों हाथों के बीच में रखना है, हील्स को नीचे प्रेस करना है, ब्रीथ करना है स्लोली एंड राइट लेग का यूज़ करेंगे. राइट लेग फ्रंट, लेफ्ट लेग बैक, लेफ्ट लेग के टो को फॉरवर्ड में अपने आगे की तरफ ट्विस्ट करेंगे और राइट लेग को, राइट टो को स्ट्रेट रखेंगे, राइट नी को बेंड करेंगे, सेम पोजीशन वॉरियर पोज. ओके, आर्म्स स्ट्रेट, चेस्ट आउट, पेल्विस आपका बिल्कुल सामने, दिस. ओके, पोजीशन होल्ड करेंगे 10-15 सेकेंड्स, राइट एल्बो को राइट नी के ऊपर रखेंगे, लेफ्ट हैंड कंप्लीटली अप एंड लुक एट दिस शेप ऑफ माई बॉडी. ओके, इस शेप को चेक करो, यही शेप आनी चाहिए आपकी, ठीक है. बट्स को ऊपर नहीं करना है, बट्स को बहुत नीचे नहीं लेकर जाना है, आपके पेल्विस रीजन को, आपकी हील्स को, आपके हेड को एक स्ट्रेट लाइन में रखना है एंड हैंड शुड बी स्ट्रेट. लुक एट योर थंब, फोकस एक जगह सेट करके रखना, then only you will be able to balance. Okay, now pelvis ko turn karenge, pelvis turn karenge to toe bhi turn hoga, theek hai, this, right knee ko bend, dono haath upar, back mein thoda arc, slowly release, toe ko aage ki taraf turn karenge and slowly come to the center position. This. All right. Here. Now. अब हम चेयर पोज करेंगे, ठीक है. अब हमें सिटिंग आसन करने हैं, कुछ सिटिंग में कुछ स्ट्रेचिंग होगी, बट उससे पहले एंडिंग के लिए हम लेग्स को थोड़ा और स्ट्रेस देंगे, एक थोड़ा सा पुश देंगे, ठीक है, कुछ आसन्स के थ्रू जो थोड़े से इंटेंस आसन हैं. तो होल्ड करने की कोशिश करना दोनों हाथ ऊपर. ओके, नीज को बेंड करेंगे, स्क्वाट पोजीशन में जाएंगे, हिप्स को पीछे लेकर जाएंगे, नीज को बेंड करेंगे, ठीक है. योर फिमर शुड बी पैरेलल टू द फ्लोर, ठीक है, दिस शुड बी पैरेलल टू द फ्लोर. और आप थोड़ा और नीचे जा सकते हो, हाथों को आगे रखना है, बैक में आर्क नहीं बनाना, बैक को फोल्ड नहीं करना बहुत ज़्यादा, बैक को आप
नॉर्मल रखेंगे, ठीक है। हाथों को कानों के पास बहुत नीचे भी नहीं लेकर जाना, बहुत ऊपर भी नहीं लेकर जाना है, हाथों को कानों के पास और इस पोजीशन को होल्ड करेंगे एंड स्लोली इनहेल एंड कम बैक। जब भी आप नीचे जाते हो एक्सहेल करके नीचे जाना और इनहेल करके ऊपर आना है, ठीक है। नाउ अगेन डू इट 3 times, एटलीस्ट 10 seconds होल्ड, इनहेल, स्लोली एक्सहेल व्हाइल गोइंग डाउन, ब्रीथ, स्लोली रिलीज, लुक एट माई बैक, इनहेल, स्लोली एक्सहेल व्हाइल गोइंग डाउन, सी कंप्लीट बॉडी, पूरी बैक और मेरे हाथ स्ट्रेट जा रहे हैं, ठीक है, बट्स भी स्ट्रेट जा रहे हैं, दिस, ठीक है, बैक में कोई आर्क नहीं है, ऐसे भी नहीं करना है और ऐसे फोल्ड भी नहीं करना है, शुड बी स्ट्रेट, नॉर्मल, बैक का कोई ज़्यादा यूज नहीं है, बैक को आप नॉर्मल रखो, ठीक है, अदरवाइज बैक में अननेसेसरी स्ट्रेन आने के चांसेस होते हैं। एंड स्लोली इनहेल एंड कम बैक, रिलीज, ठीक है। नाउ नीचे जाना है कंप्लीटली उत्कटासन में, अपने टोज को आउट रखना, अपनी हील्स को क्लोज रखना एंड कंप्लीटली अप एंड डाउन। अब मलासन करेंगे, हील्स को फ्लोर पे रखने की कोशिश करना, हील्स उठेंगी बट हील्स को फ्लोर पे रखने की कोशिश करना, एल्बोज को बीच में रखना दोनों नीज के और नीज को स्ट्रेच करेंगे लाइक दिस, अपने एल्बोज से आइज क्लोज करेंगे और मणिपुर चक्रा पे फोकस करेंगे लाइक ऑन योर नेवल, ठीक है। ब्रीथ करेंगे, पेट से ब्रीथ करेंगे, स्टमक से ब्रीथ करेंगे और स्टमक से ही इनहेल, स्टमक से ही एक्सहेल, ठीक है। इनहेल, फिल योर स्टमक विद द एयर, एक्सहेल, एम्प्टी योर स्टमक, गिव 3 breaths, बैक कंप्लीटली स्ट्रेट, फोल्ड नहीं करनी है ऐसे, ठीक है, बैक स्ट्रेट रखनी है। नाउ कम टू उत्कटासन, टोज पर आना है, दोनों हील्स को क्लोज करेंगे लाइक दिस, ज्वाइन करना है, नीज को आउट, बैलेंस करने की कोशिश करो, एक पॉइंट पे फोकस करो, फ्लोर पे सामने या वॉल पे, ठीक है। हाथ नमस्कार मुद्रा, कॉन्सेंट्रेट, नाउ स्लोली रिलीज योर आर्म्स and slowly come to sitting position. All right. तो अब हम sitting में थोड़ी stretching करेंगे, ठीक है। अपनी left leg को आगे निकालना, right knee को bend रखेंगे, left toe hold करेंगे, ठीक है। This is side bending, ठीक है। तो आपको अपने side में, right side में देखना है, ठीक है। एल्बो को बेंड करेंगे, राइट हैंड ऊपर से लेकर आना एंड गिव अ साइड बेंड, लेग स्ट्रेट, नी स्ट्रेट रखेंगे, नी को फोल्ड नहीं करना है, हो सके तो आप अपने टोज को पॉइंटेड रख सकते हैं एंड दिस, होल्ड करेंगे इस स्ट्रेच को 10 seconds, 15 seconds, ओके, एंड गिव अ पल्स, होल्ड करेंगे, पल्स करेंगे हेड टू नी 10 times, सेम राइट लेग से रिपीट करेंगे, राइट टो होल्ड, टर्न करेंगे लेफ्ट साइड, राइट एल्बो बेंड, लेफ्ट हैंड ओवरहेड, हेड डाउन कंप्लीटली, 10-15 seconds होल्ड करेंगे एंड देन पल्स, 1, 2, 3, 4 5, 6, 7, 8, 9, 10, सेंटर, लेग स्ट्रेट करेंगे, ठीक है, दोनों लेग स्ट्रेट करके पश्चिम उत्तानासन, दोनों लेग स्ट्रेट करके नी को स्ट्रेट रखेंगे, बैक स्ट्रेट, इनहेल स्लोली एंड वाइल एक्सहेलिंग गो डाउन, चेस्ट, चिन या फिर नोज को टच करने की कोशिश करेंगे, ठीक है, पल्स करेंगे 10 times,
स्लोली रिलीज. एक बैक ट्विस्ट देंगे, ठीक है. लेफ्ट नी को बेंड करेंगे, क्रॉस ओवर राइट लेग, राइट हैंड क्रॉस लेफ्ट नी एंड कंप्लीटली टर्न टू लेफ्ट साइड. गिव अ बैक स्ट्रेच. सेंटर लेग स्ट्रेट, रिपीट विद राइट लेग, क्रॉस ओवर लेफ्ट नी, लेफ्ट हैंड क्रॉस राइट नी, गिव अ बैक स्ट्रेच टू लेफ्ट साइड. Slowly release, legs straight, join your feet in front of you and do butterfly. Okay? अपनी thighs को नीचे press करने की कोशिश करेंगे. Should touch the floor completely. ठीक है. दोनों हाथ को आगे लेकर जाएंगे and give a pulse. Slowly come back and release. हमारे standing और sitting के postures complete हो गए हैं. अब हम कुछ postures lying series में करेंगे, ठीक है. So you need to lie down on your back. Keep your body completely straight. Arms away from the body. Legs apart. Eyes closed. Slowly inhale. Slowly exhale. Again inhale and exhale. Feel your every ingoing and outgoing breath. Slowly inhale. Slowly exhale. Now here, अब हम leg raise करेंगे 30 degree, 60 degree and 90 degree. ठीक है. तो अपने legs को join करेंगे. हाथों को नीचे नहीं रखना है बट्स के. अगर बैक में बहुत ज़्यादा स्ट्रेन आता है या बैक में बहुत ज़्यादा दर्द होता है या कोई बहुत ज़्यादा आर्क बनता है तब आप हाथों को नीचे रख सकते हैं. अदरवाइज यू आर नॉट अलाउड. ठीक है. अपने हाथों को पाम्स को फ्लोर की तरफ नीचे रखेंगे ऐसे. ठीक है. हाथों से फोर्स लगाएंगे, बॉडी से फोर्स लगाएंगे एंड स्लोली इनहेल एंड वाइल एक्सहेल लिफ्ट योर लेग्स टिल 30 डिग्री. 10 seconds, 15 seconds hold करेंगे and then slowly move to 60 degree. Again 10 seconds, 15 seconds hold करेंगे. मैं यहाँ ज़्यादा देर के लिए hold नहीं कर रही हूँ because of time bounding and slowly move to 90 degree. Again inhale, while exhaling slowly move to 60. होल्ड करेंगे. नी को स्ट्रेट रखने की कोशिश करना, नी को बेंड नहीं करना. ठीक है. स्लोली मूव टू 30 एंड स्लोली डाउन. लाइंग आसन के आप ये तीनों लेग रेजेस के तीनों डिग्रीज के आप तीन तीन सेट कर सकते हैं. ओके. नाउ अभी मैं एक ही सेट किया है मैंने, तो आप तीन सेट रिपीट करेंगे. उसके बाद हम बोट पोज करेंगे. ठीक है. बोट पोज के लिए आपके दोनों हाथ ऊपर होने चाहिए, बॉडी कंप्लीटली स्ट्रेट एंड स्ट्रेच योर बॉडी. दोनों को हाथों को और पैरों को ऑपोजिट डायरेक्शन में स्ट्रेच करेंगे. टोज को पॉइंटेड रखेंगे ऐसे, पॉइंटेड ऐसे. ठीक है. टोज को पॉइंटेड रखेंगे, इनहेल करेंगे एंड वाइल एक्सहेलिंग हाथों को आगे लेकर आएंगे और अपर बॉडी और लोअर बॉडी को एक साथ लिफ्ट करेंगे. ठीक है. तो आप जितना ग्रेविटी के पास जाते जाएंगे, जितना बॉडी आपकी नीचे होगी उतना ही डिफ़िकल्ट होगा एक्सरसाइज को करना, और जितना बॉडी आपकी ऊपर होगी उतना ही इजी होगा इस आसन को करना. तो आप अपनी कैपेसिटी के अकॉर्डिंग आप चेक कर सकते हैं कि आपको अपनी बॉडी को किस लेवल पर रखना है. ठीक है. इनहेल करेंगे वाइल एक्सहेलिंग and move your upper body, lower body, lift together. सिर्फ pelvis पे, hips पे balance करेंगे body को. तो अभी ये बहुत ज़्यादा progression है. ठीक है. आप इसको और थोड़ा ऊपर लेकर आ सकते हैं. आपको difficulty है तो आप knees भी bend करके रख सकते हैं like this and hold like this. But feet को नीचे नहीं लेकर जाना, feet को सामने ही रखना and this. ठीक है. So this is beginner level.
नी को स्ट्रेट रखने की कोशिश करना। अगर आपके हैमस्ट्रिंग्स टाइट हैं तो आप फोल्ड कर सकते हो, हल्का सा नी को बेंड कर सकते हो, अदरवाइज कीप इट स्ट्रेट लाइक दिस। स्लोली कम बैक डाउन। सेम बोट पोज के आप 3 से 4 राउंड रिपीट करेंगे, ठीक है। एटलीस्ट 10-10 सेकेंड्स का होल्ड डालेंगे, 10 सेकेंड से कम नहीं। लेग रेजेस में भी आपको 10 सेकेंड्स का होल्ड डालना है। ओके, नाउ हियर अब हम पवन मुक्त आसन करेंगे, ठीक है। तो दिस इज एयर रिलीजिंग पोस्चर है, तो ज़्यादा से ज़्यादा आपको एक्सहेल करना है, एक्सहेल पे ज़्यादा फोकस करना है। जितना आप एक्सहेल कर सकते हो उतना एक्सहेल करना, एंड देन होल्ड योर ब्रीथ, ठीक है। लेफ्ट नी को बेंड करेंगे, फिंगर्स इंटरलॉक, नी को हक करेंगे, इनहेल करेंगे, स्लोली एक्सहेल, लिफ्ट योर हेड, टच योर नोज टू योर नी एंड एक्सहेल कम्प्लीटली एंड होल्ड योर ब्रीथ। 5 to 10 सेकेंड्स को एटलीस्ट होल्ड करना है ब्रीथ को, एंड स्लोली रिलीज। 3 टाइम्स रिपीट करेंगे दोनों लेग से। राइट लेग इनहेल, स्लोली एक्सहेल, लिफ्ट योर हेड, एक्सहेल कम्प्लीटली, टच योर नोज टू योर नी, होल्ड योर ब्रीथ, आइज क्लोज, इनहेल एंड रिलीज। लास्ट राउंड है, दोनों लेग से रिपीट करेंगे, नीज हक करेंगे, इनहेल, एक्सहेल कम्प्लीटली, लिफ्ट योर हेड, नोज इन बिटवीन, होल्ड योर ब्रीथ एंड स्लोली रिलीज। रिमेंबर लेफ्ट लेग से 3 times, राइट लेग से 3 times एंड इन सेंटर 3 times, ठीक है। तो टोटल आपको रिपीट करना है 3, 3, 3, ठीक है। नाउ ब्रीथ, स्लोली इनहेल, स्लोली एक्सहेल, शवासन, आईज क्लोज, फील योर ब्रीथ, इनहेल एंड एक्सहेल, रिलैक्स योर बॉडी कंप्लीटली, फील द चेंजेस इन योर बॉडी, इन योर माइंड बिफोर एंड आफ्टर द प्रैक्टिस, एंड रिलैक्स। स्लोली ओपन योर आइज एंड कम बैक to sitting position. So now it's all done. I hope you like the practice. आप इस practice को repeat कर सकते हैं week में 3 से 4 बार, और अपने level के according आप hold देंगे postures पे, अपने ही capacity के according आप breathe को hold करेंगे, because you should build a connection with your body. And you should feel your body from inside. You should observe the changes in your body, and then only you can feel everything, whatever is going on in your body. Okay? Har ek change ko feel karna hai body ke andar, aur apni capacity ko observe karna hai, and usi ke according aap workout karenge. Okay? So, iske baad hamara pranayam ka session hota hai. प्राणायाम के लिए मैं अलग से एक वीडियो आपको दूंगी, उसमें आप कपालभाति, अनुलोम विलोम, उज्जयी, भ्रामरी और भस्त्रिका, ये 5 प्राणायाम तो आपको रिपीट करने ही हैं। कपालभाति के आप 3 राउंड कर सकते हैं, इफ़ यू आर अ बिगनर तो आप 30 ब्रीथ का कर सकते हैं 3 राउंड, अदरवाइज आप 50 ब्रीथ के 3 राउंड कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद अनुलोम विलोम आता है, अनुलोम विलोम एटलीस्ट आपको 5 मिनट के लिए, 10 मिनट के लिए अनुलोम विलोम आपको करना चाहिए। उसके बाद विद कंट्रोल ऑफ ब्रीथ, ओके। अनुलोम विलोम का मतलब ये नहीं है कि आप सिर्फ इनहेल कर रहे हो और एक्सहेल कर रहे हो, होल्ड भी डालना है उसमें, उसमें आपको इनहेल और एक्सहेल की लिमिट भी बढ़ानी है। प्राणायाम के रिगार्डिंग मैंने एक COYD की एक अलग से वीडियो भी डाली थी, जिसको आप चेक कर सकते हैं यूट्यूब चैनल पर मेरे। इसके बाद आप उज्जयी करेंगे, उज्जयी की आप 10 ब्रीथ करेंगे। उसके बाद भ्रामरी, भ्रामरी की भी आप 10 से 15, 20 ब्रीथ तक आप कर सकते हैं, और भस्त्रिका के भी आप 10-10 ब्रीथ के 3 राउंड्स कर सकते हैं, ठीक है। प्राणायाम के रिगार्डिंग मैं एक सेपरेट वीडियो डालूंगी, जिसमें आपको ये सारी प्रैक्टिसेस डिटेल्स में मिलेंगी। अब हम प्रैक्टिस को ख़त्म करते हैं। आप 5-10 मिनट का एक मेडिटेशन सेशन भी कर सकते हैं, जिसमें आप यू नीड टू लाई डाउन एंड यू नीड टू फोकस ऑन योर मेडिटेशन, ऑन योर आईब्रो सेंटर। मेडिटेशन के रिगार्डिंग भी मैं एक वीडियो डालूंगी, जिसमें आपको बताऊंगी कि बिगनर लेवल पे आप किस तरह से अपनी कंसंट्रेशन लिमिट को बढ़ा सकते हैं,
और मेडिटेशन आपको कैसे करना चाहिए, मेडिटेशन में क्या क्या चीज़ें हैं जो आपको करनी, बिकॉज बहुत सारे लोगों की ये क्वेरी होती है कि आँख बंद करके कैसे बैठें या आँख बंद करके करना क्या है, ओके, बिकॉज दे कांट सिट आइडल. बॉडी की टेंडेंसी है कि हमें कुछ ना कुछ करते रहना है, वी नीड स्ट्रगल, ओके. तो मेडिटेशन के रिगार्डिंग भी मैं एक सेपरेट वीडियो डालूंगी जिसमें आपको बताऊंगी कि क्या हमें करना चाहिए मेडिटेशन के बिगनर फेज पे, मेडिटेशन का मतलब क्या है, कंसंट्रेशन का मतलब क्या है, कंसंट्रेशन मेडिटेशन में क्या डिफरेंस है, ये सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, ओके. मेडिटेशन इज़ वेरी हेल्पफुल टू हील योर बॉडी, टू हील योर सेल्स, टू रिजनरेट योर सेल्स, टू गिव रिजुविनेशन टू योर स्किन, टू योर बॉडी, टू योर सेल्स, एवरीथिंग, एवरी डिजीज़. आपकी हीलिंग पावर को बढ़ाता है मेडिटेशन. सब कुछ बहुत ही काम, बहुत ही सेटल मोड में चला जाता है मेडिटेशन में. पल्स बहुत स्लो हो जाती है, आपके सारे ऑर्गन्स बहुत स्लो हो जाते हैं, तो मेटाबॉलिज्म भी बहुत स्लो हो जाता है. तो मेडिटेशन इज़ वेरी हेल्पफुल. तो इसके रिगार्डिंग मैं एक सेपरेट वीडियो डालूंगी. अब हम प्रैक्टिस को ख़त्म करते हैं. प्रैक्टिस को ख़त्म करने के लिए हम एक प्रेयर बोलेंगे, एक गायत्री मंत्र बोलेंगे, एंड देन वी गोइंग टू फिनिश आवर प्रैक्टिस, ओके. सो यू नीड टू जस्ट क्लोज योर आइज, कीप योर बैक स्ट्रेट, हाथ चिन्ह मुद्रा और जनान मुद्रा, ओके, एंड फील योर ब्रीथ, स्लोली इनहेल एंड स्लोली एक्सहेल. नाउ वी गोइंग टू फिनिश योर प्रैक्टिस. वी गोइंग टू रिपीट गायत्री मंत्र टुगेदर. ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्. ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः. स्लोली रब योर पाम्स, कीप योर पाम्स ऑन योर आइज. Under your palms, slowly open your eyes, keep your palms down. Namaste.